خاص دعا برائے ظہور والی عرض و سماع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً حتیٰ تسکنہ ارزقتہم وتمتعہ فیہا طویلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم موجود جتنے آمین دی تکلیف سارے سردار فرماؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنا فی دنیا زیارت الحسین وفی الآخرۃ شفاعت الحسین. اللہم اکتبنا من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین. اللہم اشرفنا تحت لواء الحسین. اللہم اشرفنا فی زمرۃ الحسین. اللہم ادخل الجنۃ من باب الحسین علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین. جتنی ممکن ہے اتنی بلند صلوات. بانی فرش عزا اور فرش عزا تے بان لے تمام مزیدار و پردیدار جتنی دعاواں تھوڑے سارے دیاں اور تھوڑے ذمے لگیاں جتنی دعاواں میریاں اور میرے ذمے لگیاں تمام دعاواں دی مستجابیت دی خاطر سارے رل کے صلوات. منتقم آل محمد وارث خون حسین ضامن نسل مصطفیٰ ضمانت نسل محمد حقیقی آیت اللہ حقیقی حجت اللہ حقیقی لسان اللہ حقیقی مشیت اللہ حقیقی قدرت اللہ وارث بنا لا الہ وارث انما وارث شبیر وارث تطہیر پاک بی بی دا بے مثل اور بے مثال بچڑا سلطان زمانہ سلطان کائنات دی جلدہ مندی خاطر جیسا ہزار دا جتنا دل تڑپ دے جتنا دل مچل دے اتنی بلند سلوا. نہایت واجب الاحترام بادشاہ حسین دے ماتمی زدار سادات وغیرہ سادات پھر از تہلو شاہد علی اکبر بادشاہ دے طیب و طہر بابے دی طیب و طہر نلین صاف کر کے اس دے تھلو ریز کی اکٹھا کرنا لیا دی لسٹ میں اپنا نام درج کرنا لیا وعدہ وفا ہو گیا. ممبر تیات جناب تے چہرے دی زیارت آمن دا مقصد مکمل خدا بانیان نو ڈھیر اس دا نال نوازے. بھائی ریاض دی والدہ بیمار نے ذکر دا صدقہ مالک شفا یا بھی اتنی دعا ماں لے کے آئے بیٹھے ہو یقیناً بارگاہ دے وچ قبول ہے کیونکہ بارگاہ ہی بہت بڑی اور مجلس دی قبولیت دی دعا آغاز مجلس ہے میں کدی منگی نہیں. تجھے حیران اس ہو بے ذاکر رہا ہے کہ میں مجلس دی قبولیت دعا کدی نہیں منگی. بندہ نماز پڑھتا ہے اور نہیں پتا میری قبول ہے کہ نہیں. بندہ سارا دن روزے دار رہتا ہے شامی سینے تے ہاتھ مار کے نہیں آ سکتا میری قبول ہے کہ نہیں. بندہ حج دا اٹھ دا لکھ خرچ کر رہتا ہے اور نہیں آ سکتا میرا قبول ہے کہ نہیں. اگر تو حاضر ہیں تو مجلس کروٹ لے جائے گی پوری کائنات جے اکو عبادت یا حسین جڑی قبول پہلے ہوندی ہے بندہ سینے تے ہاتھ پا دے پوری کائنات واحد عبادت یا حسین یہ قبول پہلے ہوندی ہے. یہ تمام باتیں چ سب وچ دی بات ہے اور تیرا میرا تے کمال ہی نہیں بڑا خوبرو ماحول ہے بڑا اچھا محسوس ہو رہا ہے جناب دے درمیان کھڑے ہو کے اور آغاز مجلس سے تو ہون ہونا ہے لیکن تیری آمد دی اطلاع پہلے ہو جاندی. حدیث سے پنجویں امام دی بیوتوں تک کوئی بھی بندہ اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد واجل ولی کل فرج جشن ضرور پڑھتے جس جشن بانیاں رکھیا ہوں دا بانیاں مجلس سے اوزار رکھی گفتگو اسے دے مطابق کرنی پوسی جس بادشاہ دی آج آمد دے ایسے شہنشاہ دا ایسے مالک دا فرمان ہے
कि उदों तक बंदा मजलस ते सफे अज़ा ते आके तशरीफ फरमा नहीं आता जदों तक एक रात पहले मेरी दादी बतूल मोहर ना लावे सैयदा मोहर लावे ते बंदा सफ ते आके बंदा भी ताए तशरीफ तां रखदा है। बड़ी रूहानियत ते जिक्र पाक च गुफ्तगू करदे आ, एक हिस्सा मैं तिलावत करता। बड़ी बड़िया जमीना चले खिजर जी अल्लाह ने इज्जतदार बनाई, बड़िया बड़िया जमीना जितने हो तुसी बहुत ज्यादा हो, क्योंकि अगर आगाज़े मजलस हो तो मैंने एक जुमला खतीब आले मुहम्मद किबला सरकारे अलामा सैयद अज़हर हसन ज़ैदी साहब का याद आंदा है। वड्डे लोग वड्डिया गल्लां जिन्हां दियां कबरां अज दे खतीबां नालों मांगियां, ज़ैदी साहब किबला फरमाते हैं कि बंदे कम होवन शाला कम जरफ ना हो। बंदे कम होवन शाला कम जरफ ना हो, और जितने हो तुसी बहुत ज्यादा हो। आगाज सोना है यकीनन इख्तिताम भी कमाल उसी। बड़िया बड़िया जमीना मेरे अल्लाह ने इज्जतदार बनाइया, बड़िया जमीना इज्जतदार बनाइया। मजलिस के बाहर जो तो बंदा आंदा है उदो मास्क का मतलब होंदा है कि एसओपी ते अमल करना, लेकिन जो मजलिस दे विच आ बंदा बंदा ते वत बंदा शिफा लैण वास्ते तैयार होंदा, वत बंदा इलाज वास्ते होंदा। मेरा नहीं हदीस छेवें मालिक दी पे जेडे बंदे दा दुनिया दे किसी मुआलज कोल इलाज ना हो सके ना, फिर उन्हों जाके मजलिस हुसैन च लिया के रख दियो, वह मजलिस लंबे लंबे सह लैंदा रवे, सह ओ लैंदा रवे, शिफा देना 14 दा काम। बड़िया बड़िया जमीना मेरे अल्लाह ने इज्जतदार बनाइया, बड़िया जमीना मेरे खालिक ने मोहतरम इज्जतदार बनाइया। आगाज़ जो मैंने शायद पढ़ना चाहिए मैं वही पढ़ता पे। एक जमीन है जिसन आख्या जाता है उम्मुल कुर्रा, यानी जमीना दी माँ। अच्छा जड़ा मशहूर नाम है सरजमीन है मक्का, उस एक दावा किया, दावा एक होर शख्सियत के मूँह चो तो सुनिया हो, इंदे को तो नहीं सुनिया तो मैं दावा पढ़ता। पही रही तो आखिय उस मम मिसली है कोई मेरे जैसा, मेरे जैसा। सारिया जमीना खामोश हो गई, बे दावा करने वाली जमीना की माँ है वह मुल्क रहे, हर कोई चुप हो गया। खालिक खुद कलाम किया, जमीने मक्का बड़ा दावा किते, उसके बिल्कुल जी हाँ हाँ बिल्कुल मैं अल्लाह होके गवाही पे देना तेरे जैसा कोई नहीं, तेरा शरीर कोई नहीं, तेरे जैसा कोई नहीं। जमीने मक्का मजीद फखर कीता, अल्लाह फरमाया गल पूरी नहीं हुई, तेरे जैसा कोई नहीं पर तेरे तो कोई अफजल जरूर है। मेरा पहुंचे है मेरा सलाम, तेरे जैसा नहीं है अगर तुमसे कोई अफजल जरूर है। अच्छा अच्छा अगर तुझे मौजू नाल चले तो मैं लुत्फा सी पढ़न दा, काली त्रिखी दौरे हाजरा की जो जदीद खिताबत है ओदा मैनू वल नहीं आता। और मौला करे इस मिंबर तू यादगारे असलाफ हमेशा कोई ना कोई बयान होंदी रहे, उस नाल जिक्र की रौनक जड़ी है वह बहाल रहे। काली काली खिताबत सारी हो गई तो फिर जिक्र की रौनक वह ना रही। दौरे हाजर थोड़े सामने इस गुफ्तगू मुनासिब ना समझदा, अगे चलिए अदब नाल जरा प्यार फरमाया करो, क्योंकि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीने। अदब नाल प्यार फरमाया करो, फजाइल होवे या मसाइब होवे, रिवायत पढ़नी आसान होंदी है, अदब थोड़ा जिहा मुश्किल होंदा है।
और मालिका दी शायान शान अल्फाज लभने चाहिए। मैं वासफ अली वासफ के कलाम चु एक सदर पढ़ता पे और कितनी मास्टर साहब खूबसूरत बात उन्होंने फरमाई, खुदा तुम सेहत दे वे पुत्र अलाबाद रवो। उन्होंने जुमला ही क्यों आदि के अल्फाज जितनी ताकत है कि किसी मुर्दा और बेहया कौम को जगाने वास्ते भी बंदे अल्फाज का ताजियाना इस्तेमाल करते। अल्फाज जितनी ताकत है लफ्जा नाल प्यार फरमाया कर। अच्छा वजू अल्लाह मेहरबानी सुना। मैं मिसली तेरे जैसा कोई नहीं पर तेरे तो कोई अफजल जरूर। अच्छा चल तू पहले दस दावा जो कीते दलील दे और जाके अल्लाह दलील वास्ते क्या है दलील ना काफी है यो काफी नहीं बहु नहीं के मेरे ते तेरा घर रे मेरे ते तेरा घर रे। जाकरीन मौजूद ने जाकर घर लोग मौजूद हो वखा मौजूद ने मेरे ते तेरा घर रे। अल्लाह फरमाया अच्छी है मगर कमजोर है मजबूत नहीं। घर ते मेरे है पर घर ते आके कदी रेया ते मैं 5 मिनट भी ना घर तो है पर घर जाके कदी रेया ते मैं 5 मिनट ना। अच्छा चल जमीन है मक्का मेरी एक गल दा जवाब दे। हुण मालिक गुफ्तगू पे करदा है जमीन सुनदी पई। अल्लाह से फरमाओ रमजुल मुसीबा च रिवायत मौजूद है बरशंदी फारसी की किताब है किसे बंदे को सुई होवे सुई क्या होवे सुई होवे और वो सुई लेके समंदर दे किनारे ते चला जावे और वो सुई समंदर डबोवे ते वत बार कटे तू जो मारफत ली 10 वत सुई दे सिरे नाल बाला पानी लग सी ओ जके मालिक वैसे तो एक कतरे दा एक जर्रा उसी लेकिन कोई बंदा बड़े जरफ ना लाख जाते आखसी एक कतरा है। अच्छा चल अगली गल दा जवाब दे भाई वो कतरा ढेर होंदा है या समंदर ढेर होंदा है। अल्लाह के मालिक होंदा ते समंदर ढेर है कतरा ते ओदे विचों है कतरा ते कम होंदा है। अल्लाह फरमाया मतलब और नाल सुन जिवें किसी बंदे कोल सुई होवे और वो समंदर च डुबोवे वत समंदर च बाहर कढे और जितना पानी सुई दे सिरे नाल लगदा है इज्जत मकाम है जो जमीन है मक्का तू है ते पूरा समंदर करबला बंदे हाथ नहीं चाया मैंने ओदे ते गीला बनया बाहर बैठे बादशाह दे पूरा समंदर तकबल अल्लाह समंदर करबला है। मैं तुहानू तकलीफ नहीं दी जिथे जिथे मौजूद हो उथा ही रहो पर बोलते रहो मैं यही आके अगे आ जाओ जिथे हो बस ओके ठीक है तई फरमाओ पूरा समंदर करबला है। उस अके मालिक तू पहले पहले मैंने ही बनाया। अल्लाह फरमाया चल तेरे ते मेरा एक सवाल हो रे दस मैं नबियां चू पहले किन बनाया। जबकि मेरे नज़दीक ते नबियां चो तुसा पहले उन बनाया है जिन्हों फरिश्तियां ने सजदा कीता है। अल्लाह फरमाया यो ते गल है जहरी तौर ते मैं तकीद इस दे पैदा पे करना जहरी तौर ते मैं पहले आदम नो बनाया है। वैसे आदम तो कई नूरी हजारा साल पहले मैं उनो बना के अपनी तस्बीह च मसरूफ कर चुके हां जिदा सदका आदम बने है। भाई क्या कहना तस्लीम शाह असदल्ला जिदा सदका जिबला जिदा सदका आदम बने और जाके मालिक ते जमीना चो पहले मैंने बनाया। तेरे मजहब हक्का दी अरश जितनी वड्डी किताब है असूले काफी इल्म दे एतबार नाल ओदे च रिवायत मौजूद है खुद वेख लेना। मालिक फरमाया जमीना चो पहले किन बनाया हो सके उम्मल कुर्रा जो मैं आमिन बनाया। फरमाया नहीं तेरे तू 40,000 नूरी साल पहले और आदम की खिलकत तो भी 40,000 नूरी साल पहले मैं हुसैन ते अकबर की जागीर बनाया। मेरा अर्दा कलाम करबला है।
मैं हुसैन ते अकबर दी जागीर बना मुतदिल अकीदा पढ़ना चाहिए हुसैन ते थोड़ी मारिफत नु सलाम है पर अपनी हज ते जरा काबू रखे ताकि मैं चार गल्ला जरूर कर सका मजलिस मुकम्मल पढ़ सका किस्मत ना लायक खलोता भाइया बड़ा प्यार किया मजीद इस तरह दे अच्छा मैं हुसैन ते अकबर की जागीर बनाई और क्या मालिक मैं कौन आ ते ओ की फरमाया तू उम्मुल कुर्रैन तू उम्मुल कुर्रैन करबला की है मैं जुमला दा तुझी तईद फरमा देवे करबला की है फरमाया या अरश मौल है या करबला मैं बाबी शिया शिया कौम देना छोटे दी हौली पीर जी बिस्मिल्लाह जनाब हौला इस तरह ने मैं शिया कौम के छोटे बच्चे नू खड़ा करा मजलस दिल तो आखा तू शिया का बाल है मजलस एजा ने यकीन मारफत अल मेरी गल का जवाब दे उठ पोसी मैं उन्होंने आखा दस मौला कितने कितने मैं मौला दो चलो तुसी मेरे नाल पढ़ाओ वत केड़ा केड़ा दुआ करबला अर्श और करबला इतनी मदद और करो अर्श कै बनाया करबला कै बनाया एक बंदे का जवाब दुरुस्त अर्श क्या बनाया अल्लाह करबला ठीक है हुण सारे बोलो अर्श क्या बनाया करबला रखे जर मजलस ते मैं पढ़ लईए जे बंदे नू समझ लगी होवे गल नाल वंड करन वाली मखलूक परे दे बंदे बैठे हो वंड कर दियो फिर जी हद न हो गई मौला बनाण वास्ते या अल्लाह उन शरत या हुसैन वाला पुराने बंदे मौजूद हो अदबी लोग मौजूद हो मजा पे थोड़े दरम्यान खड़ा होके गुजरात दा एक बड़ा ही अच्छा अदबी बंदा मुस्तनसर तारड़ पढ़े लिखे है बाप जानते अदब नाल उस वास्ते मुस्तनसर तारड़ आंदा है जेड़ा मेरा वालिद आई ना जेड़ा मेरा वालिद मैं उसकी तहरीर पढ़ता पिया उहदे जेड़ा मेरा वालिद आई वो मिट्टी की शनाख्त रखता मिट्टी की शनाख्त रखता अच्छा की करता मिट्टी सूंघदा ते मिट्टी सूंघ के दसदा बिंद च केड़ा बीज है जेड़ा रखिए ते फसल तैयार हो सकती तकसीम तो पहले दी बात तकसीम तो पाकिस्तान हिंदुस्तान दी तकसीम तो पहले दी बात अच्छा और मिट्टी सूंघदा और मिट्टी सूंघ के दसदा बेच के अरे दूरों दूरों बंदे ना दूरों दूरों बंदे मेरे प्यो को मिट्टी चा के लै आते हैं सफ़र करके मुख्तलिफ ममालिक तो आते हैं बे दस असी तो बड़ी मेहनत की खलोते हैं पर मिट्टी फसल नहीं पैदा कर रही तो मिट्टी तो गिला नहीं देता वो लियावन वाले बंद आता ही पी थोड़ी मेहनत कमी है क्योंकि तुसी इस दा इलाज इते मिजाज मुताबक नहीं कीता इस मिट्टी दे मिजाज मुताबक इलाज करो क्योंकि मिट्टी ते होवे जिंदे विचों आदम नबी बने हैं पता नहीं कितने नु समझ आई है ते कितने नहीं मिट्टी ते गिला नहीं करदा आदे खाक दी तौहीन नहीं करनी खाक दी तौहीन नहीं करनी मैं एक बारी फिर आना आता ही अपनी अपनी मेहनत से आंदा है अपनी अपनी मेहनत से आंदा है जितनी मेहनत करो मिट्टी जितना असर आंदा है यानी पक्का हाई मुहम्मद मक्का बनाया यानी यसरब आई अली ते मुस्तफा बन के उसनों मदीना कीता अपनी अपनी मेहनत का होंदा है छड़ा बंजर जमीन वाला इलाका हाई हुसैन उस मिट्टी नो मौला बनाया जिंदा हाथ उठिया है मैं ममनो ना भाई जिंदा हाथ उठिया है मैं ममनो ना भाई हुसैन उस मिट्टी नो अदे अपनी अपनी मेहनत ते होंदा है गल सुनावा चपूरी तुहान लुत्फ लैंदे ते पियो सुना दे अदे अपनी अपनी मेहनत से आंदा है मिट्टी चो आदम बढ़े मिट्टी तो गिला नहीं तुस इस मिट्टी का मिजाज नहीं समझे थोड़े तो गिला है वह बंदे आते हैं कि तू जो मिजाज समझना दस चा वो फिर की करता है मिट्टी चा के सुंघदाई चले खिजर खान सुंघदाई और उसके बाद पीर अखा बंद कर ली और काफ़ी देर सोचने के बाद दस बारह मिनट के बाद अखा खोल दी
औरतां दे अखां दे विच उंदियां च लाली आउंदी है। और उसके बाद आता है कि इस मिट्टी का मिजाज ना फलां बीज नाल नहीं रलदा, फलां नाल भी नहीं रलदा। इस मिट्टी का मिजाज फलां बीज नाल रलदा है। वह बीज जा के तुसी सट दिओ, थोड़ी जी मेहनत करो, थोड़ी थोड़ी मेहनत करो, 10% मेहनत कर सो रंग लग सी फसल तैयार हो जासी। वह वत जाते हैं, बजुर्ग की गल मनते हैं, बीज सटते हैं, बत उस मिट्टी च फसल तैयार हो जाती है। गल तो मुस्तनसर तारण अपने वालद की सुनांदा प्या ही परवा देना, अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, मेरी नज़र सफर करती करती दो मुहर्रम करबला दे टिब्बे ते गई। हुसैन भी घोड़े दे जीन तो लैके मिट्टी सूंघी आई ना, तो मिट्टी सूंघ के मिट्टी नू आके उस मैं ते नबाद ना करा। उस अके नबिया तो नहीं हुई, फजैल की बात सुन लो, उस अके नबिया तो नहीं हुई। हुसैन फरमाया ओ नबिया मैं हुसैन, ओ नबिया मैं हुसैन। फरमाया नबी तेरे बिच जिहड़ी काश्तकारी करन दी कोशिश करदे ने ओ सिर्फ तेरा मिजाज नहीं मिलदा, मैं हुसैन जानदा तेरे ते जन्नत काश्त हो सकदी है, तेरे ते जन्नत काश्त हो सकदी है। जिहड़ा बंदा अदब नाल वास रखदा है, मैं साईं मंजूर गिलानी दा इक मिसरा पढ़दा, वो फसले नूर उगाने चले थे सहरा में, वो फसले नूर उगाने चले थे सहरा में, बगर ना रेत में खुर्शीद कौन रोलता है, अगर ना रेत में फुर्शी। हुसैन फरमाया इत्थे जन्नत तैयार हो सकती है। अल्लाह फरमाया कि तेरे तो 40,000 नूरी साल पहले मैं हुसैन ते अकबर दी जागीर, बोलो बोलो जागीर बनाई है। हुण अगर हाजिर हो तो मैं एक जमीन दा होर तस्करा कर दूं। एक जमीन है जिसे गल्लां सुनिया ते रो पई, और रो पई। अल्लाह फरमाया क्यों रुनी है? उसे कह रही काबा उम्मुल कुर्रा करबला मुअल्ला, तो मेरे कुल तो कोई इज्जत कोई नहीं। अल्लाह फरमाया तू आकड़ नहीं ना विखाई, आकड़ नहीं विखाई, तू गिरिया कीता है, तेरे गिरिए च आजजी है। मैं अल्लाह तेरे ते मेहरबान हो गया, तेरे कुल एक इज्जत ऐसी हो सी जिहड़ी मैं ना जमीन काबा नू देसा, ना मैं जमीन करबला नू देसा। मैं जमीन दा ना चाहवा, मैं ना चाहना तेरे खेरे ते कम अज कम उस जमीन वेखण दी आस तस्कीन, या इन जखा सिख नजर आ जावे। अल्लाह फरमाया तू आजी भी खाइए, तू गिरिया नहीं कीता, तू गिरिया कीता है, तू आजी भी खाइए, तू आकड़ नहीं विखाई, तेरा गिरिया मैं अल्लाह नू एडा पसंद आया। जमीन दा ना चाहवा आखिर तक सारे हाथ जाके उस जमीन नू सलाम करे। खालक फरमाया ऐ सर जमीन है नजफ अशरफ, तेरे को एक इज्जत ऐसी हो सी जड़ा जवार भी है, जिस वादी के सलाम निठी गई भी है, उस बंदे की ताई ना ही मेरा रमान लग सी। तेरे को एक इज्जत ऐसी हो सी जड़ी इज्जत ना मैं काबे नु देसा, जड़ी इज्जत ना मैं करबला नु देसा। मालक ओ केड़ी इज्जत? फरमाया मैं अल्लाह ओ के तेरे नाल वादा पे करदा, मैं तेरी पुश्त ते अली दा दुश्मन दफा नहीं ना होण देसा, मैं तेरी कण ते अली दा दुश्मन मेरे आज दफनी ना उड़ दे। आज बंदे की कर दे, आज बंदे जाके की कर दे, लकीर मार दे। ओ लकीर नहीं, ओ कबर है, लकीर नहीं ओ बाबा जी कबर है, लकीर मार दे। अच्छा एडा हौसला बंदे आज, वो बुढ़ा प्यो जवान पुत्र दी लकीर मार दे, मामा औलाद दी लकीर मार दिया, बैना भिरावा दिया लकीरा मार दिया, जा मल लौंदे है लकीर, लेकिन अपनी जमीन दा इंतकाल है, अपनी जमीन दा इंतकाल है। बंदा लकीर मार आंदा ते लकीर मार के आंदा भई ये जा मल लईए मेरी, ए मेरी ए मेरी, अलामा मजलसी लिखदे ने ए मेरी ए मेरी ए मेरी। बंदे आ दिन सारी जिंदगी अली की देंदे, अली की देंदे, अली अली नू करदे, अली की देंदे, आ दसा अली की देंदे। अली ओ कुर देंदे जेड़ा कुर किसे दा पीर किसे मुरीद नू नहीं देंदा। मैं पढ़दा ते तू तईद कर दे ते मैं करीब करा मौजूद दे तेनू अपने समेटा अपनी बात। अली ओ देंदे बंदा कबीर आले मदफन होवे,
बंदा कबीरा ने गवर्ड उम्र मदफन हो जावे, बंदा सरगोधे इस्लामाबाद कराची लाहौर मदफन होवे, जेड़ी जात बंदा मदफन हो जावे ना, ओ अली अल्लाह जींदा नहीं बल्कि ओदा मैयत भी जमाने नो ऐलान करके जांदा है भई मैं दफन अपने वतन दे कब्रिस्तान रे पे होना, उठना इत्थो नहीं, उठना मैं हैदर दे बूए तो है। अल्लाह तू पे है मनु क्यों ना दुआ कर, उठना इत्थों नहीं, उठना वादियो सलाम इच्चू। और बंदा लकीर मारदा है दफन इत्थे हुंदा है, अलामा मजलसी आदे ने के जड़े वेले लगदे दफना के पिछा हटदे ने ते फरिश्ते आके अली आले दीन रूह नूं हुक्म देंदे बदन च दाखल हो जा, और बदन च दाखल हो के इस बदन नूं उत्थे लै जा जिथों दा ए खमीर है, हाय हाय उत्थे लै जा जिथों दा। और तू फजीलत ते बोलदा है तेरा कमाल नहीं, जो तेरा जस दे खाकी तैयार पे आउंदा है फजीलत वास्ते अल्लाह मिट्टी दे जर्रे नजफ दे रखे मसैब ते हंज वांदी है तेरा कमाल नहीं, मसैब अली कैफियत वास्ते अल्लाह जर्रे खाके शिफा दे रखे, तेरी ते तखलीक ही जमाने नालो वखरी है। नहीं समझ आई, क्योंकि तू आलिया दी दुआ दा असर है। और बंदा मदफन अपने वतन दे कब्रस्तान उठदा अली दे बूए तो उठदा। साडे नाल एक सफर दे विच मौजूद हन डॉक्टर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब, ओ लकीर मारदे आ ते लकीर मार के हसदे पए आ, ते मैं उन्हां नूं जाण बुझ के छेड़न वास्ते आख्या, मैं कहा कि भला की पे करदे हो, तुहानूं पता है लकीर केड़ी? उन्हां कहा तैनूं पता है ते मैनूं पता कोई नहीं। मैं कहा केड़ी शायद ही? उन्हां कहा कबर दी। मैं कहा कबर टुरद्या फिरद्या लभदी? अगे नहीं, मरण तो बाद लभदी। मैं कहा जी मैं गुजरां वाले मोहर्रम पे पढ़दा ते हर रोज़ दा मोहर्रम तो पहले तक हर रोज़ मिंबर ते हुंदी है चिट के साढ़ा 150 साल दा बाबा है ते उन्हें थोड़ी थोड़ी खग ते बुखार है ते दुआ मंगो इंशाल्लाह 4-5 साल और जींदा रहे। ते अखीरी मैं तंग हो के उन्हें आख्या भी हुण बाबे ने वाप टच लवाऊ, बाकी 150 साल का तो होया खला नहीं, मैं रोजाना दुआ मंग थक पिया। यानी जिंदगी की आस बंदे नु इतनी है कि 150 बहारा वेख चुके है, उसके बावजूद वो आता है मैं 4-5 साल होर जीवा, उनको आखे बाल मैं तू मरे तो आता है मैं क्यों मरा तू मरे, वो जड़ा 150 साल जी खलोता है उस बंदे ने भी अगू जीण दी तांगे आसे। ते मैं क्या तुसी किबला लकीर मार मार के मौत ते कबर डरौनियां शैयां दी ते हसदे क्यों पे हो? उन्हें क्या कीता तू मेरे नाल मजाक है, लेकिन हुण तेरे ते वाजिब है जिथे तू इस जमीन दा तस्करा करे ये जुमला तेरे कोल अमानत है, शियां दी शियां तक मेरा नाम लैके पहुंचा देवी, उन्हें दे दुनिया तो जाण तो बाद पहुंचावा साले सवाब वास्ते। मालिक दर्जात मजीद बुलंद फरमावे। उन्हें फरमाया अली आला मौत वास्ते कबर दी लकीर छिक छिक के हसदा इस वास्ते क्योंकि अली आला अंदरू जानदा है एक मौत ते है जड़ी हसन दे प्यो नाल मिला सकदी है, एक मौत ते है जड़ी गाजी दे बाबे नाल, एक मौत ते है जड़ी गाजी दे बाबे नाल मिला सकदी। और आज जो जमीन दा अगर तू जिंदा मौजज़ा वेखना है, जिंदा मौजज़ा, मैं एक तारीख है जड़ी एक जुमले च बंद करदा पिया, तुम सब कुछ याद है कदीम जाकरी तुम याद है, एक तारीख है बाब है जड़ा मैं एक सतर च बंद करके मसैब दा जुमला पढ़ूंगा कि जेड़ा बादशाह जेड़ा शहन शाह अपनी धरती ते गिरे हुए पानी दे एक कतरे नो शाजी रेत दे सर्रे जज़्ब करके उस नो दुर्वे नजम बनावे उस नो वली याद है। नहीं बोले आप खुदा अपना मुकद्दर है, रेत दे सर्रे जज़्ब करके उस नो दुर्वे नजम बनावे पूरा चिकरा पूरा
पूरा चकरा करन च पूरा जेड़ा बादशाह जेड़ा शहंशाह अपनी धरती ते गिरे हुए पानी दे एक कतरे नु रेत दे जर्रे जज़ब करके उस नु दुर्रे नजब बनावे उस नु अलिया दिन ते जेड़ा बंजर जमीन दे उत्ते जन्नत उगावे उस नु हुसैन इब्ने अलिया जेड़ा बंजर जमीन ते और जा वेख पैगाम आखरी तबलीग दा सिलसिला आखरी जुमला जा जरूर जा करबला और फरमान है तेरे छेवें इमाम दा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद वाजल वलीकल फरज छेवें इमाम दा फरमान है छेवां इमाम दा जेड़ा बंदा फरदा होवे यार जेड़ा साल दे वी पंजी सूट ले लेंदा होवे ब्रांड दे कपड़े पांदा होवे धोबी कोल कपड़े धोंदा होवे वो फरदा होंदा वो गरीब नहीं होंदा वो बंदा अपनी मसरूफियत दी वजह तो दुनियादारी दी वजह तो या जान बुझ के मसरूफियत दी वजह तो दुनियादारी दी वजह तो या जान बुझ के छेवें इमाम दे करबला दी जवारी तरक कर देवे तो दुनिया दुएं में लगा जावे जदों नामा अमाल हाथ जाके ना साढ़े कोल शिफात मंगण आया चौदह भी मुंह भरा कर ले जी जी चौदह मुंह पर कर ले सन तो जेड़ा बंदा गरीब है और ना आखे कि मैं गरीब हाँ मैं किवें जाऊं छुट्टी कोई नहीं एक रुपया बंदे किसी का कर्ज देना हो दह अठ लख ला के हज ते लगा जावे तो मौलवी तो पूछे कबूल है ला नहीं कोई नहीं कबूल क्यों देना ही अठ लख एक रुपया अठ लख लाए कितू कबूल है वाह हुसैन जमाने नु तेरी समझ नहीं आई तू केड़ा वड्डा बादशाह है हुसैन आ दे तू कर्जा चाहिया ते मेरे आ लगा तू कर्जा चाह के लगा और मासूम आ दे ने कर्जा तू चाह वापस करना साडा का वापस असी कर दे सा और जरूर जाओ करबला जरूर जाओ मंग के जाना पवी पिन के जाना पवी हाथ करना पवी किसे अगे ओए करोड़ा ले मैं वेखन नहीं गए मैं वेखन चाचा जी करोड़ा ले तुसा भी डिठे हो सा करोड़ा ले बोला ना नहीं गए तो जिन्ना दे बोझे पासपोर्ट जोगे कोई नहीं ओ करबला गए करबला हुसैन दे इस तगासे ते जिस जिस लब्बै का की अली जान उतनी उतनी वारी बंदा करबला जासी तू करबला जाना है तू वेख हुसैन तेरे नाल प्यार केड़ा करदा तू हुसैन नाल प्यार करदा हुण मैं गर्दन ना बुड़े मुड़ मुड़ के ना वेखे हुसैन तेरे नाल केड़ा प्यार करदा एक रिवायत पढ़ूंगा भाई बाबा जी हुसैन कितना प्यार करदा है आजादार नाल साडा किसे बंदे नाल ताल्लुक बन पवे बंदा बहु वड्डा होवे असीं उन मिलण जावीए इत्थे शक नहीं पे बूहे ते आके इस्तकबाल खुद करे लेकिन बूहे ते इस्तकबाल आके कदी किसे दी मां ने कीता वीरालिया दा आदा जेड़ा जवार मेरी कब्र ते आवे करबला दी सरहद ते ओदा इस्तकबाल धियां लेके मेरी जख्मी बस आले मार कर फिर जी मैं लख वारी आ मैं लख वारी आ तू हुसैन दा एहसान लहा सकना तू शबीर दी नेकी लहा सकना ए जेड़ा दैन तेरे ते कब्र दा बाबा करदा पे तू ए लहा सकना हुसैन दे करबला दी सरहद ते इस्तकबाल मेरी जख्मी पासे आली मा कर दे मैं जमीन ते पड़ी कला करबला ते और आगाज पता नहीं किवें मौजू मेरे को शुरू हो गया चलो एक रिवायत तो पढ़दा वो रिवायत पढ़दा कि जड़ी रिवायत तेरी समाज कम गुजरी कल्लू साहब की बला पढ़ते हैं गुलाम मैं तेरे कल्लू साहब और उसके बाद फिर बंदों की रिवायत नहीं पढ़ी गई और मैं किताब कराची चू छपी आई करीम अल खलाइक उसका नाम आई उस दिन फिर जी रिवायत आई वो रिवायत पढ़ना कि जिदों अली दियाँ धियाँ उजड़ के वापस यसरब आईया एक कदीम जाकरिये चलो जाकरी की जबान तर्जमा कर दिया नु वैसे वो है नोवा बशीर दा मैं नोवा पढ़ देना कि हाथ च हुसैन बादशाह दी खून अलूता दस्तार अली अकबर दा अमामा खोल के गल च पाया
ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਖੂਨ ਅਲੂ ਦਾ ਪਰਚਮ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾ ਕੇ ਫਿਰ ਸਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਗਲੀਆਂ ਟੁਰਦਾ ਵਧਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੋਂ 1500 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਲੋਹਿਆ ਪੜੀ ਤੈ ਮੈਂ ਉਹਦੀ 71 ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਯਾ ਅਹਲਾ ਯਸਰਬ ਲਾ ਮੁਕਾਮ ਲਕੁਮ। इतना मुश्किल नहीं है नोवा के तन समझ ना वे मैं इशारे नाल वादिया कर संतु हाय कर लमी या अहला यसरब ला मुकाम लकुम। रोजा रसूल दे सामने बंदे इकट्ठे करके लोग आ दिन कुछ अगू भी दस टकरा मार के आ दे कोते लल हुसैन सतमाई बिदरा रहा आदे लोगो घना दे दरवाजे खोल के बाहर आओ ठहरा फिरा कोहा के जख्मी हो के वतन ते वल्लाए इस वेड़े ते नाल बड़ी वफा कीती है गाजी दी बुढ़ी माँ बहु वफा कीती जो अली बादशाह नु जरब लगी है ना ते आली आख्या मैं गुजड़ गई हाँ ते अली तड़पते पयान पलंग उते गाजी दी मां चवां पुत्रां दे हाथ शाह जी नप के हर बंदा महसूस न करी सी जड़ा कर गया ओदी हाय निकल सी चवां पुत्रां दे हाथ नप के ना अली दी मंजी दे सत चक्कर ला के कुरान सिर ते रख के दिए अल्लाह मेरे चबे मार ले शाला आलिया यतीम ना हो। बड़ा जिगरे दमाल के ओ बंदा जिदी अदब ते हाय नहीं निकल सके अल्लाह मेरे चबे मार ले क्या रूहानियत में जिक्र पाक दी सुभान अल्लाह दी लकवरी अल्लाह मेरे चमे मार ले शाला आलिया यतीम ना होवे। तो मैं अर्ज पे करदा ये पहली माँ है जिस पुत्र दे मैयत जो तीर हथ नाल कंडे ते हसन नु दो कफन पवाए ते बाद जो जान लगे हुसैन अलैह सलाम 28 नो महीना वो आ गया ने जान लगे ते कोल मामबल दे खलो के प्या दी जे जा मामबल च ना होवे ते मैं नाल टुरदी ना लगी आवां तेरी हाय निकली है। हुसैन फरमाया करबला ते शाम भी सौखी नहीं अम्मा हिजर भी सौखा है तेनू छोड़ी मैं ना तू अकबर की भेण नु तसलियां दे मैं ये फिर बीबी हवेलियां दी मालिक बन के मुहाफजा बन के वेड़े दी कितने वफा दे वखरे वखरे बाप ने कि जिस बीबी अब्बास नु वफामा दे असबाक पढ़ाए। मैं जुमला आखना चाहना हाजर हो यकीनन तुसी फिर अली दियां धियां उजड़ के आईया उजड़ के जदों वापस आईया ना ते गाजी दी माँ जन्नत अल बकिया गई उस पास से आलिया जो गई है उत्ते गई इदो आलिया जन्नत अल बकिया लुकी हुई माँ दी कबर ते आई है कबर लुकी हुई माँ दी ते आई है ते कबर ते पीर दी हाथ रख के आलिया को गल करवाई ते दू असा दी टेक लेके गाजी दी माँ त्रिखी टुरदी आंदी आई ए ते तू दी शुरफा जानते हो ना कि धियां ते औखी बढ़ जावे अल्लाह करे ना बने औखी ओ प्यो नू नहीं दसदियां वह बिरावन नहीं दसदियाँ वह बतरिया नहीं दसदिया बल्कि वह फरजाइया भी नहीं दसदियाँ तो जो सामे आवे माँ धी जी औखी हो माँ तो जरूर दस दिए लुकी हुई माँ की कबर ते आलिया शाम के हाल दसू आई तो वेखिया जो गाली की बुढ़ी माँ पी है थकी हुई बजारा की सैयद दादी तलिया टेक के उठीए तो दोवे बही बधाइया शायर लिखण वाली हद कर दिती है जदा उजड़ के बकीए वल्लाइए बत क्या होया गल लगी है उजड़ी माँ दे हाँ अल्लाह के प्यादी है अम्मा एक दर दे जेड़ा मैं उजड़ी नू खा गया है ते मैं किसे नू नहीं दसिया सिर्फ तेन पे दस नहीं आ मैं अरब दे कोल बाजार डिठे तेरे पुत्र अब्बास दे बादे अम्मा बाजार ऐसा कोई नहीं जिन तेरे तेरिया धीया नो नहीं ले गए अम्मा ऐलान होते यार राज राज के पत्थर मारो सफीन अले गाजी दिया भेड़ा बाजार या हुसैन मैं अरब दे कुल बाजार डिठे तेरे पुत्र अब्बास दे बादे सही कड्डो मैं तक रिवायत पूरी कर सा बादे करबला पांच फूड़ियां हान जड़ियां धूप ते विच दियां
मैं जिम्मेदारी नाल रिवायत पे पढ़ता हूँ। एक ना पांच पूड़ियां हैं जड़ियां धूप ते विच दिया और पांच बीबियां बादस करबला न ठंडा पानी पीता न छां ते बैठी। पहली हुसैन दी ओ भैण जड़ी करबला च हाई ते सके पुत्रां नूं नहीं रुनी। वफामा वेखो ओम ते मुहम्मद दी मां जदों ते जींदी रही न ठंडा पानी पीता न बीबी छां ते बैठी। दूजी हस्ती अकबर दी मां जदों ते जींदी रही न ठंडा पानी पीता न बीबी छां ते बैठी। त्रीजी बीबी छिया पुत्रां दी रुली गई मां गाजी दे वंडे दी भैण जड़ी रुलदी रुलदी लाहौर आ गई। जदों तई जींदी रही और सैयदजादे न ठंडा पानी पीता अकील मुजम्मल न छां ते बैठी। अच्छा जे कोई बे औलाद ते होंग हुण मंग लवे। जड़ी चौथी बीबी आई ओ सिर्फ धूप ते बांधी नहीं बल्कि दरमियाने चा बांधी आई। सज्जे खब्बे दो कबरां बड़ा बांधी आई। एक कबर ते लिख दी आई असगर करबला दूई ते लिख दी आई मासूमा ए शाम ते दूआ कबरां ते हाथ मार के आदी आई दो शाहियां दी शहजादी आई मैनू जंगल च लुट पै गई। जदों ते जींदी रही मास करदी न ठंडा पानी पीता न छां ते खलियां बई करके रोना शान अजादार दी और इसे बीबी दी सुन्नत है जिदा मैं हुण बैठ पड़िया। पंजवीं है गाजी दी बुढ़ी मां जदों ते जींदी रही न ठंडा पानी पीता। सदाबाद बिनामत जोड़ सलामत रहे ना छां ते बैठी। ए बीबी पांच कबरां बड़ा बांधी है जन्नत अल बकिया वंजिया बतूल दी कबर दे नालू पांच कबरां बड़ा बविया। अगर कबीर आले दे इस समझ में इशारा मेरा ना समझिया मैं शायद जुमले ही फिर पढ़ना छोड़ देवां। जे तुसी ना समझिया तो समझ सी कोई ना। चार कबरां बनावे आ पैरां नू पंजवीं कबर बनावे आ सिरां नू चौं कबरां ते लिख दी आई सदका हुसैन दा पंजवीं कबर ते लिख दी आई बादशाह हुसैन ते बाद चौं पुत्रां नू नहीं रोंदी हुसैन दी कबर ते टकरा मार के बतूल दी कबर ते हाथ मार के आदी है अरमान है जिवें हसन पासे नाल सुता होए ओ कदी तेरा हुसैन भी तेरे पासे नाल वाह वाह दिया खां जिया खां। क्या रूहानियत है भाई जी क्या रूहानियत है भाई जिवें हसन पासे नाल सुता होए तेरा हुसैन भी पासे नाल सुता होया होंदा। वेड़े च पंज पूड़ियां ते ऐसे नोहे पड़दी आ अरबी दे मां अब्बास दी के दुश्मन भी सुनदे आ। एक दिहाड़े हाकम मदीना सुता होया बिस्तर ते रात ले सुन लगा बे जलजला आ गया ते हलदा पिया मेरा महल ते हुणे ठाण आला है ते जल्दी नाल उठ के पुछिया ए महल दे विच जलजला है या मदीने दे जलजला है या अरब दे जलजला है। जेड़ा बूवे ते खलोता है सिपाही और रोंदा पे पारेदार हो सके जलजला तो कोई नहीं ते फिर हलदा क्यों पे महल हो सके बाहर निकल के वेख गाजी दी मां नोहा पे पड़ रही है। मदीने दी जमीन हल हल वेंदी है रोजा रसूल वदा हल दे जन्नतुल बकी दीयां दीवारा लख लख बारी। रिवायत पूरी कर दे मेरा सरदार दिल पे कर दे कंजूसी ना हो जावे इत्थे वैन कर सकना इतने राह खुल दे पे लेकिन मैं रिवायत पूरी करा। 16 ज़िलहज असा दे सहारे टुरदी वतीए वेड़े च बिनाई कमजोर आई। बिस्मिल्लाह कर अच्छा जी दुआ वास्ते पढ़ता खलोता वरना मैं इत्थे वैन तुसी जानदे हो कर सकदा है। असा दे सहारे टुरदी वती ते पुछदी पई है किसी चौका ते बाजारां दा कुट्ठ होया सजाद नहीं बैठा किसी चौका ते बाजारां दा कुट्ठा होया सजाद नहीं बैठा। बाकर दी आवाज पई आंदी है बूहे च मुकाणियां ते कोल बह के रथ पे रोंदे
दरवाजे ने अंदर हुआ खलोती है बिना ही कमजोर आई झुकी हुई कमर आई चिट्टे बालन इत्थे सोटी रख के पिया दिए ओ मेरा शाम दा थका हुआ सजाद ओ बाजारा ते दरबारा दा मुका हुआ सजाद तेरे कोल रश है नहीं ते मैं आप तुर के बाहर लगी वहां एक बारी अंदर दाखल हो इत्थे कुरलाट होसी जड़ी मेयार ते तुसी गिरिया कर दे पे और जड़ी नेजे मार्फत ते सुन दे पे सजाद अंदर दाखल होया सोटी दे सारे खलोती आई मैं कौन आ तू दादी है मैं इमामत दी कनीज बन के जिदों दी तू इमामत दी पग बननी है मैं तेरे तो सवाल नहीं कीता तेरे तो पहला सवाल पे कर दिया दस वे आबद कुठे हुए हुसैन दी जवारी दा कितना सवाल है वाह भाई वाह वाह भाई वाह वाह भाई वाह मातम नसीब होने कुठे हुए बेवतन हुसैन दी जवारी दा बड़ी मोहर लग गई है जड़े जवारी तेरे पे रोंदे हो यकीनन सिकदे जो वदे हो कुठे हुए हुसैन दी जवारी दा कितना सवाब है ओ दी रत वद पई उस कमर ते औखे हाथ रख के कमर सिद्धी की थी ते फरमाया दादी फरिश्ते शुमार नहीं कर सकते सोटी सट के सिर अली चादर दी झोली बढ़ा के ते रो रो के प्या दिए अली दे जनाजे ते रुनिया हसन नु दो कफन हत्था नाल पवाए जेड़े अठाई नु टुरे आन हत्था नाल टुरे ने जड़िया बच्चाइया नु नंदे गल लग के बैण कीते ने इस नौकरी दी उजरत मंगनिया सजा दा दे हुक्म कर रो रो के आदी है सिकदी बदिया ओ जा ते विकाज ते धी मिनता करदी रही है ते प्यो मरींदा है वाह भाई वाह मातम दी सदा भाई मातम दी सदा भाई मातम दी सदा भाई ओ जात विकार ते दी मिनता करदी रही ते प्यो मैं नौकरा बाबा रोंदिया जदाना ने गवा बनाया करो मेरा चैनल ला इंस्टा दे रहे ओ जात विकार ते प्यो मरींदा रिया ते दी मिनता करदी रही यो सिकना बंदा हाई तड़पिया आबद तड़प के याद है बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला हुने काफला तैयार होवे 16 ज़िलहज करीम अल खलाइक और साहिब किताब उम्मुल बनीन लिख दे के काफला तैयार होया इत्थे मेरे हिस्से दी तेरे हिस्से दी खैरात पूरी हो जासी जे ए रिवायत में समझा ली जो 28 रजब नु टुरियां न थियां अली दियां ओदे अगो अगो अब्बास टुरदा हा अज गाजी ते हाई कोई ना आलिया एक वारी सज्जे डिठे चाचा किधर का दूजी वारी खब्बे डिठे मंजर समझ गई है गाजी दी बुढ़ी मां 7 साल दा अबैदुल्ला उठ के भजदा गया है अपने हुजरे दे विचो गाजी दे 7 साल दे पोतर डिगी गई तलवार चाहिए कोई नहीं हो शिया जंदी हाय ना निकल सकती होवे आलिया दे उठ दी मुहार डप के गाजी दे 7 साल दे पोतर अपनी कमर नल बननी है अगे अगे उठ बजारा च टोर के आदा है अल हिजाबा आदा पर्दा कर जाओ कोई बाहर ना आवे अली दिया धिया भिरावा दी सवारी वास्ते करबला पिया वेलिया कोई बाहर ना आवे गाजी दिया सैनी करबला दी सवारी पे अल्लाह शिफा दिले या हुसैन या हुसैन या हुसैन कोई बाहर ना आवे मैं अक्सर ज़वारा च करबला पढ़दा है मज़मून लेकिन थोड़े दरमियान मालिक चंद अंत में शुरू की थी खलोता और भी थोड़े चेहरे देख के अल्लाह अकबर सफर होंदा आया दो मुहर्रम साई कढ़ लो तो मैं वैण करा दो मुहर्रम उठा आके करबला दे टिब्बियां ते कदम रखिया हुण इत्थे एक बारी गोडिया चो सिर चाओ मैनूं वेखो पूरा मजमा मैं इशारा करा सैन दी उठ दी कंड ते दीद सज्जाद दीयां अखियां ते सज्जाद दी नजर रस्ते ते इयो गल रियाज बिरा समझिया चाचा खिजर का पीर जी इयो समझिया सज्जाद दी दीद रस्ते ते जिदों टिब्बा करबला ते कदम आया सज्जाद दा ते उठां दा भी अजे आपत ना ही दस्या बई दाखले करबला
सज्जाद दी अखी दी रात एक कतार चू जो नौ कतारा बनिया ना खलोते उठ तू गाजी दी मां टिब्बे ते झड़ पइए आदि है आबद इयो करबला है जदा समझी आए ओदी हाय वखरी निकली है सदर ते आबद मेनु दसया क्यों नो उठ क्यों नो बहाए इयो करबला है दादी कह दसे आदि है तेरी अखी पई दसदिया ए उहो जागीर है जिथे आलिया दे बुरके जे तेरे पियो दिया कातला हाथ करदे आओ मातम करदे आओ बैण मैं बैण दी सदर दे जनाब नो करीब करदा आवा अल्लाह अकबर भाई अल्लाह अकबर कुरला के रोवण वाले असादार आज जितो बंदा करबला जांदा है थन सालार दसदा है ओ फलाना मकाम है ओ फलाना मकाम है ओ फलाना मकाम है अल्लाह इससे साल करबला ले जावे दिया भैना नार रला के अकबर दी जागीर जा वेखे क्योंकि करबला दे राह नहीं पे खुल दे मैं दर्द शुरू ही तां कीती वदा क्योंकि सिख दे जो वदे आ और रोमन वाले लोगा नहरे अल कमान अलू जेड़े वेले काफला गुजरिया ते एक जा इयो जई आई है सज्जाद पीर दी टिब्बे ते छणिया आबद रेत चैंदे चुमदे अखी त लैंदे बद सट छुड़ेंदे औठ बिठे गाजी दी मां सोटी सट के नेड़े आके आ दिए कल्ला जो बता रोना है मैंने दस एक केड़ी जाए ना पूछता दी बाकी पूछ लवन तू ना पूछ आ दिए मैं जो जायरा मैं जो जवारी करन आईया कोड ते दसा अच्छा फिर दादी मेरे गल बाही पा मेरे गल बाही पा तू है ना कीती अरमान लगसी एंड करके सैन बाही बधाइया दादी पुत्र गल लगे सज्जाद गल च पाई पाइया हकल मार के आदे दादी ये हो जाए जिथे चाचे दा सज्जा बाजू कलम होया हाय तू करनी है मातम तू करना है बैंड में समझा के पढ़ दे ना लखवरी चिट्टी दाढ़ी अल्लाह बदर अकल मार के आदे दादी ये हो जाए जिथे चाचे दा सज्जा बाजू कलम होया तेरी हाय निकली है सारे रात मदीने दी वापसी दे टाइम भी गाजी नो रुंडी जो कोई नहीं है इतना ही सवाल की दया दिए मैं हुसैन नो रोजा मैं अब्बास नो कोई नहीं रोना पर इको गल दा जवाब चले केड़ी गल दा जो पाक पीती आई कोई गल भी कीती अजी कोई ना केड़ा जिए जदी हाय ना निकले आवाज दे हरामी वार कीता कुछ हिस्सा बाजू का ना लाई खप्पे हाथ नाल सच्ची बां छटके दे नाल छुड़ा के खैमे अल बुलंद कर के आदा ए हुसैन मौला तेरे असगर दा सदका तेरी हाय निकली ए रेत चुभ के आदिए तेरिया वफावां तो सदके जिया खां जिया खां जिया खां जड़ी न कबूल होती है मंगलई जितने जवान बैठे हो लखवरी आका दिए तेरिया वफावां तो सदके कोई जिक्र दा रंग वखरा बन गया है पानिया दा फलूस भी शामिल है दिल पे करदे मैं बैन संभाल के करा चाचा फिजर का जवान ढेर बैठे मजलस दे वीर इना दे हिस्से दा नवे कलम ने एक जा इयो जे आईए पाकर न पता रे है सजाद मुंह दे भार टिब्बे ते झड़ के आ दे हाय वो मेरा सोना भिरा जवाना दा मातम ना आया मेनू अरमान लग सी गादी दी मां दिए दस्त सही है केड़ी जाए दादी ने गल लगे ते रो रो के आ दे थे लगी आई बरछी हा मेरे अते बरनो प्यो रुल गया वेच सज्जाद दी अकुली हुण दादी पोतरा उठे
ਔਖੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਤੇ ਆਇਆ ਖਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਲਵਾਂ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਉਹਦੀ ਸਮਝ ਲਵਣ ਜਿਵੇਂ ਹੱਕੇ ਰੋਮਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਹਿੱਕ ਜਾ ਇਹੋ ਜਈ ਆਈਏ ਆਪਦ ਤੂੰ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਜਲਸ ਰਵੀਰਣ ਬੰਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੱਥ ਲੱਪਦੇ ਨਾ ਸਜਾਦ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮਾਤਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਬਾਗਰ ਇਮਾਮ ਹੱਥ ਲੱਪਦਾ ਰਿਹਾ ਆਦਰ ਹੈ ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗਾਲੀ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀਏ ਕਿਹੜੀ ਜਾਏ ਸਜਾਦ ਦੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋ ਗਏ ਇਹੋ ਜਾਏ ਜਿੱਥੇ ਖੁੱਡੇ ਖੰਜਰ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਤੱਸਾ ਪਿਓ ਮਰੀਦਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਨਿੱਕੀ ਭੈਣ ਖੰਜਰ ਚ ਹੱਥ ਪੈਂਦੀ ਆਈ ਕਾਤਲ ਦਾ ਹੱਥ ਕਦੀ ਪਿਓ ਵੱਲ ਉੱਠਦਾ ਕਦੀ ਧੀ ਵੱਲ ਉੱਠਦਾ ਆਦੀ ਰਹੀਏ ਚਾਚਾ ਅੱਬਾਸ ਮੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਵੀ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ ਅਗਲੀਆਂ ਦੋ ਰਿਵਾਇਤਾਂ ਸ਼ਾਰੀ ਹੈ ਲੋਕੀਆਂ ਅਗਰ ਆਖੋ ਤੇ ਪੜ ਦੇਣਾ ਆਖੋ ਤੇ ਲਗਾਵੇ ਨਾ ਬਾਲੀਆਂ ਮਜਰ ਆਖੋ ਤੇ ਪੜ ਦੇਣਾ ਹੁਣ ਵਾਗਾ ਜੀ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਵਫਾ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੱਕਰੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਖਲੋਤੇ ਬੈਠੇ ਅਜ਼ਾਦਾ ਰੰਗ ਪਹੁੰਚਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਜਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਠੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾ ਤੇ ਸ਼ਮੀਰ ਦਫਨੇ ਫਾਸਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਰੋ ਇਸ ਜਾ ਤੇ ਸਜਾਦ ਦੱਸਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੇ ਤੁਰ ਪਈਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਹੱਥ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਕੁਰਾਨ ਲਿਆ ਰੱਖ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਅਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਂ ਇਨ ਗਈਏ ਜਿਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਜਲ ਗਿਆ ਕੱਚੀ ਕਬਰ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀਏ ਬਾਹਰਾ ਜ਼ਵਾਰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਨੀ ਹੁਣ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਆਦੀਏ ਬਾਹਰਾ ਜ਼ਵਾਰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਨੀ ਆਦੀਏ ਬਾਹਰਾ ਤੇਰੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਅਰਮਾ ਆਦੀਏ ਬਾਹਰਾ ਤੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦੇ ਅਰਮਾ ਲੋਏ ਇੰਜੀ ਵਹਿਣ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਸਵਾਰ ਇੰਜੀ ਵਹਿਣ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕਬਰ ਹਲ ਗਈ ਸਤਰਾਂ ਦੋ ਨੇ ਤੇ ਚੰਨ ਮੋਹਰ ਵਾਲੀ ਕਬਰ ਹਲ ਗਈ ਅਸਦ ਕਬਰ ਹਲੀ ਹੈ ਜ਼ਖਮੀ ਹੱਥ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਫਾ ਪੜੂਆ ਚਾਚਾ ਖਿਦਰ ਖਾਨ ਸੈਂਡਰੀ ਕਬਰ ਚੋ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਬਿੱਲੀ ਇੰਜ ਮਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਹੱਥ ਆਇਆ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਸਹਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਨਾਲ ਤੂੰ ਜ਼ਈਫਾ ਹੈ ਏਡੇ ਪਦ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂ ਆਈਏ ਹੁਸੈਨ ਅੰਮਾ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਵਫਾਵਾਂ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਕਬਰ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਦੀਏ ਸਰਦਾਰ ਦੂਰ ਵਸਦੇ ਉਮੜ ਰਈਅਤ ਭੁੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੈਂਦੀ ਹਾਲੋਏ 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 ਕੁਰਬਾਨ ਤੋਂ ਜਵਾ ਆਦੀਏ ਮੁਕਾਨ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹਨਾ ਆਖਰ ਤੱਕ ਅਗਲੇ ਵਹਿਣ ਤੇ ਮਾਤਮ ਉਵੇਂ ਹੋ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਗੱਚ ਕਰ ਗਈ ਸਜਾ ਤਲੀਆਂ ਮਲੀਆਂ ਪੂਰੀ ਕਰਬਲਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੀਏ ਆਬਦ ਹੈ ਤੇ ਥੱਕਾ ਹੋਇਆ ਪਰ ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਾਸ਼ਕੀ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿਖਾ ਜਾਂਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਅਲਮੇ ਮੰਗ ਲਵੀ ਆਪਣੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਸਕੀ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿਖਾ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਰੋਵਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸੱਜਾ ਸਹਾਰਾ ਦਿੱਤੇ ਜਿੱਤੇ ਬੈਨੁਲ ਹਰਵੈਨ ਤੂੰ ਤੁਰ ਗਏ ਉਥੋਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਂ ਟੁਰ ਪਈਏ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਜਿੱਤੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉਸੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਂ ਛਣ ਪਈਏ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਏ ਕਦ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਬਰ ਅਸਗਰ ਤੂੰ ਵੀ ਛੋਟੀ ਕਬਰ ਤੇ ਗਾਦੀ ਦੀ ਮਾਂ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਇਹ ਉਮਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਸਫਰਾਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਇੱਕ ਗਾਲ ਗਾਦੀਆਂ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਗਾਲ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ ਜੀ
जी लखा वारी पढ़ देना पढ़ देना मेरा सरदार पढ़ देना जितनी बारी आखो मेरी तलो करिए टकरा कबर ते मार के आ दिए उम्र तनाई हल गए आद अम्मा गिले न दे मैं भैन बिरा दी चुप बिच अम्मा लह गया हम गुला या हुसैन ते नाले मेरे लान दी ढिलाई ओनू लुट पै गई हो ताया लिया खोले या हुसैन हो मेरे लान दी इबादत पूरी हो गई तुसा रोकिया ते मैं रुक गया मैं वैन अगला भी कर देना फिर पड़ गया घंटा पड़ी खड़ा लेकर एक वैन अगला भी कर देना छनी कबर ते अगर तुसी गिरिए दा मयार बुलंद करो तो मैं पीर दी अगला वैन थोड़े हुक्म ते करदा पिया छनी तलियां मलियां उठी आदिये आबद मेरा आखरी सवाल तू जो मिनहाल नु दसदा पिया है मैं बुवे दे अंदरों सुनदी पई आई मिनहाल करबला दा एक टिपे जे सज्जाद दा जिगर चीर छड़िया मैं क्यों नु दसिया ओ केड़ा टिपे हाथ लब के तुर पिया है केड़ा छिया जेड़ा हाथ रखदा होवे ते वाद मातम न कर सके हकल मार के आ दे ए टिपे ते ऐसे मैं जे सखे में दे मेरे शिबरा घोड़े ते चढ़ के आया ਦੀਆਂ ਅੱਗੇ ਹਨ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਪਿੱਛੋਂ ਹਨ ਓਏ ਹਰਾਮ ਜ਼ਾਦੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਨੇਜ਼ਾ ਵਧਾਇਆ 18 ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਨਾ ਹਸਨ ਨੂੰ ਸਦਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਸਦਿਆ ਹੈ ਭਾਈ ਵਧਾ ਕੇ ਆ ਦੀ ਆਈ ਸੁਲਤਾਨ ਵਫਾ ਦੀ ਹਾਇਓ ਨਗਰੀ ਦਾ ਪਈਏ ਪੁੱਛਦੀ जनाब मंजूर हुसैन चिश्ती साहब और इनके बाद बाबा सैयद ज़रगाम अब्बास शाह जहांगीर।